तो गाइज हमारी ट्रेन जो पंजाब में आके इसका टायर पंचर हो चुका है। म्यूजिक व्यू देख सकते हो अभी ट्रेन का कितना मस्त आ रहा है। पूजा को क्या है पूजा को? वो जो सामने ये दिल्ली वाली ट्रेन तो जाके इसके टायर पंचर करके आ। क्या बोला तूने? तो दोस्तों आज जो है मेरी जर्नी का तीसरा दिन है, क्योंकि दूसरे दिन भी जो थी ट्रेन जो डिले थी। तो आज जो तीसरे दिन सुबह के 4:30 बज चुके हैं और आज जो है ट्रेन का टाइम जो 7 बजे बताया गया है, तो इसलिए मैं थोड़ा जल्दी रेलवे स्टेशन के लिए निकल रहा हूँ यहाँ से। अभी 4:30 बज चुके हैं और मैं रेडी हो चुका हूँ अपने रूम पे अपनी नई ट्रिप के लिए। तो उसके बाद मैं जो यहाँ से अपने रूम का चेकआउट करते थे और जो हमारे खाने पीने का बिल था वो पे करके मैं निकल जाता बाबा है गेस्ट हाउस है अपने रेलवे स्टेशन की तरफ। जैसा मैं जा रहा हूँ अभी रेलवे स्टेशन पे, रेलवे स्टेशन पे पहुँचते जो हमारे सामान की वजह थी सबसे पहले यहाँ पे चेकिंग। तो मैं अपने दोनों लगेज जो यहाँ पे इस मशीन में डालते जहाँ पे ये हमारे सामान को चेक कर देती है ऑटोमेटिक। उसके बाद मैं निकल पड़ता हूँ। तो जैसा कि आप सब जानते हो हमारी ट्रेन थी लेट, तो हमने चाय से भरा अपना पेट। तो अभी जो मैं अजमेर रेलवे स्टेशन पे आ चुका हूँ और यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हो आज तीसरा दिन है मेरी ट्रेन डिले होने का। और आज भी जो है यहाँ पे ट्रेन टाइम पे नहीं है, वो यहाँ पे बताया जा रहा है कि हमारी ट्रेन जो है आज जो है 1 बजे पहुँच जाएगी। तो 1 बजे यहाँ पे डिपार्चर टाइम बता रहे हैं, लेकिन अभी तक ट्रेन यहाँ पे पहुँची नहीं। तो इंक्वायरी ऑफिस से जो हमें सिर्फ इतना पता लगा है, तो वहाँ पे हमारा दिल रखने के लिए इंक्वायरी ऑफिस में सिर्फ इतना बताया गया कि पूजा जो है जम्मू से निकल चुकी है। क्या बोला तूने? हमें पिकअप करने के लिए स्पेशली अजमेर से। तो और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। हम वेट कर रहे हैं पूजा का कि वो जल्दी से जल्दी यहाँ पहुँचे और हमें पिकअप करें। जैसे ही पूजा यहाँ पहुँचते हम आपको उससे मिलवाते हैं। तो पूजा एक्सप्रेस के आने से पहले हम लोगों ने यहाँ पे ले ली थोड़ी बहुत कोल्ड ड्रिंक और साथ में लिया हमने चिप्स, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा भूख लग चुकी थी। ये हमारे मिस्टर बांडे आए हैं, अब ये भी 2 दिन यहाँ पे वेट करेंगे होटलों में। सही पकड़े हैं, क्योंकि इनकी भी ट्रेन डिले है। बात तो सही है। सुबह जाना है फाइनल। तुम्हारी क्या बता रही है? सुबह के लिए बता रही है? सुबह भी नहीं जाएगी, कल भी डिले हो जाएगी वो जो सामने ये दिल्ली वाली ट्रेन तो जाके इसके टायर पंचर करके आ। क्या बोला तूने? टायर पंचर करके आ। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? जाई पूजा आई। हाँ पूजा आई। आई वाह, आई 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 पूजा आई। ये लेके आया पूजा को। कौन लेके आया पूजा को? ये लेके आया पूजा को। पूजा आ गई, वो तेरी बहन की पूजा आ गई। पूजा आ रही, हमको बहुत खुशी है। हमसे खुशी रहा नहीं, 3 दिनों का इंतजार खत्म हुआ और फाइनली हमारी आंखों के सामने पूजा है। आप देखना चाहोगे पूजा? तेरा कितना इंतजार किया हमने, तू नहीं मिली तो हम बहुत रोए। मेरी पूजा आ गई, जम्मू टाउन टू अजमेर अपनी पूजा आ गई। 3 दिन जो पूजा एक्सप्रेस डिले थी वो अभी जो है अजमेर के प्लेटफॉर्म नंबर 4 पे आ चुकी है और अब हम यहाँ से चले जाएंगे अपने जम्मू कश्मीर की तरफ। तो उसके बाद हम अपनी ट्रॉली और बैग लेके निकल पड़ते हैं अपने कैबिन में जहाँ पे हमारी सीट है। अब हम यहाँ से करते हैं अपना सफ़र शुरू जम्मू कश्मीर के लिए। हम लोग चढ़ चुके हैं ट्रेन में और ये हमारा यहाँ पे हम अपनी सीटें चेक कर रहे हैं। हमारी सीट नंबर क्या है वो हम चेक कर रहे हैं और अभी हम सब बहुत खुश हैं। आप लोग कितना खुश हो सर? बहुत ज्यादा खुश है। बहुत ज्यादा खुश हो? इतनी खुशी है, इतनी खुशी रहा नहीं जा रहा है। तड़प भी ऐसी है पूजा को देखने के बाद। देसी लंच के लिए हम लोगों ने ले लिया ये सिस्टम, आप देख सकते हो। मैंने जूस ले लिया और साथ में पीनट और साथ में चाय के साथ एक समोसा ले लिया। तो मैं यहाँ से, क्योंकि हमारी ट्रेन यहाँ से अभी निकलने वाली है पूजा एक्सप्रेस। तो अजमेर से निकलने से पहले हमने जो यहाँ पे अपने लिए जंक फूड ले लिया थोड़ा बहुत, क्योंकि हम बाकी तो कुछ ले नहीं सकते। तो हमने यहाँ पे जंक फूड बहुत ज़्यादा ले लिया हैवी क्वांटिटी में, आप जैसे जूस वगैरह और फिर चिप्स वगैरह। तो उसके बाद निकल पड़ते हैं हम अपने सफ़र की तरफ। फाइनली हमारी ट्रेन जो है यहाँ अजमेर जंक्शन से निकल चुकी है और हम जा रहे हैं अपने जम्मू कश्मीर की तरफ और हम मिलेंगे 4-5 महीने के बाद। अभी हम बहुत खुश हैं कि हम जो है अजमेर से निकल चुके हैं अपने सफ़र की तरफ। चलिए भाई, बाय बाय अजमेर जंक्शन। आप देख सकते हो हमारी ट्रेन, आप व्यू देख सकते हो अभी ट्रेन का कितना मस्त आ रहा है। शानदार व्यू है ये, बहुत ही शानदार आ रहा है। चाचा ट्रेन के पहिए गिन रहे हैं, देख सकते हो। सही पकड़े हैं। या गरीब नवाज मोरे ख्वाजा जी।
बाद मैं स्लीपर वाले कैबिन में अपने दोस्तों के साथ बैठ जाता हूँ और फिर गाने सुनते हुए सफ़र के मस्त मज़े लेता हूँ, क्योंकि गानों के बगैर सफ़र में कोई मज़ा नहीं है। सफ़र करना तो गाने तो ज़रूरी बनते हैं। उसके बाद आप ये शाम का व्यू दे सकते हो। सफ़र में कब शाम हो गई हमें पता नहीं लगता। फिर ये शाम का आप शानदार व्यू दे सकते हो जब हम दिल्ली पहुँचने वाले थे, दिल्ली से पहले था। फिर हमने यहाँ पर खाना ले लिया दिल्ली पहुँच के ही। मैंने थोड़ा बहुत खाना ले लिया, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ी बहुत कोल्ड ड्रिंक और चिप्स लाई थी, मैंने वो खाए। ट्रेन में बैठ के बहुत मज़ा आया। तो हमारी ट्रेन जो अभी दिल्ली से निकल चुकी है जम्मू कश्मीर की तरफ। और यहाँ की एक अमेजिंग बात कि जब हम आए थे तो हम उस तरफ जा रहे थे, यानी जब हम राजस्थान से आए तो दिल्ली की तरफ हम उस तरफ गए। लेकिन जब दिल्ली से जब जम्मू कश्मीर की तरफ वापस निकलती है तो ये ऐसा लग रहा है जैसे हमें राजस्थान की तरफ वापस जाती है, लेकिन ये पहुँचाते हैं हमें सुबह फिर जम्मू में ही। तो ये बीच में कहाँ गड़बड़ घोटाला कहाँ होता है वो तो हमें ना पता। ये दूसरी ट्रेन जा रही है अपनी। पहले हमारी ट्रेन ऐसे ही आई थी रेलवे स्टेशन पर। जब दिल्ली की कौन सी जगह है जहाँ पे झंडा लहराते हुए दिखाई दे रहा है? अगर दिल्ली से कोई ये वीडियो देख रहा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बहुत शानदार है ये। अभी बज चुके हैं सुबह के 7 और हमारी ट्रेन जो है कल रात दिल्ली से जो है रुक रही है और चल नहीं रही है। यानी मान के चलो 10 मिनट चलेगी तो 1 घंटा रुक रही है। और अभी भी कहीं सुनसान जगह पे रुकी हुई है, देख सकते हो यहाँ पे और भी मालगाड़ी रुकी हुई है। सामने हमारे दूसरी अमृतसर वाली ट्रेन भी रुकी हुई है। ये अमृतसर वाली ट्रेन है, ये भी रुकी हुई है यहाँ पे, जैसा कि आप देख सकते हो। हाँ 3 ला ले, 3 प्लेट 20 कहाँ है गाड़ी ले जाने रुकेगी सर, मालगाड़ी आ रही है पहले। अच्छा, इसको सब पता है। तेल वाली गाड़ी जा रही है गाइस, चेक करो। और हमें रोक के रखा हुआ। फिलहाल ये ब्रेकफास्ट, आ जाओ खाते हैं। गाइस यहाँ पे चेक करो कितनी सारी सोलर प्लेटें लगी हुई है। पंजाब से अभी हम जा रहे थे, आप देख सकते हो। तो गाइस हमारी ट्रेन जो पंजाब में आके इसका टायर पंचर हो चुका है। क्या बोला तूने? आप देख सकते हो। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। हमारी ट्रेन यहाँ पे रुकी हुई क्योंकि इसके टायर के पंचर हो जा रहे हैं बार बार। और यात्रीगण कृपया ध्यान दें कि गाड़ी संख्या 12413 का टायर पंचर हो चुका है पंजाब में। अभी हमारी ट्रेन यहाँ पे रोक दी है और देख सकते हो जो दूसरी जो हमारी जम्मू तवी से पुणे जाने वाली ट्रेन है उसको यहाँ से छोड़ रहे हैं। अब हमें 1-2 घंटे यहाँ पे रुकना पड़ेगा, तो ये आगे जाएंगे, फिर इनको आगे रोकेंगे और हमें छोड़ेंगे। बज चुके हैं दिन के 11 और हमारी ट्रेन रुक चुकी है फिर से पंजाब में किसी जगह पे। आप देख सकते हो यहाँ पे ये गेहूं का स्टोर जैसा लग रहा है। और देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा काम चल रहा है। राशन पानी यहाँ पे भरी जा रही है। फाइनली जम्मू पहुंच गए अपन लोग 2 दिन के सफ़र के बाद। आ रहे अरे यार इतना सफ़र करने के बाद कौन रुकेगा इधर। ये हमारे फ्रेंड लोग उतर रहे हैं। जंप मारो गाइस। इतनी खुशी आज तक नहीं हुई। तो फाइनली गाइस जैसा कि आप सब देख सकते 3 दिन के सफ़र के बाद मैं जो हूँ आज अभी यहाँ पे जम्मू रेलवे स्टेशन पे पहुँच चुका हूँ शाम के 6:30 बजे।
पे आज का व्लॉग करते हैं यहीं पे ख़त्म। मिलते हैं नए व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।